दोस्तों, मैं आज आप सभी के लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर आया हूँ जिसकी मदद से सिर्फ उसके एक बार के इस्तेमाल से सर्दी जुकाम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सर्दियों के मौसम में सर्दी जुकाम, फ्लू, कफ जैसी समस्याएं हर किसी को होती हैं, जिसके कारण कई प्रॉब्लम्स का सामना आपको करना पड़ सकता है। ये आसानी से जाता भी नहीं है। ऐसे में घरेलू नुस्खा लेकर आया हूँ जिसकी मदद से इस प्रॉब्लम से छुटकारा बिल्कुल जड़ से पाया जा सकता है। दरअसल प्याज में एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं जो सूजन को दूर करके छाती में जमे हुए कफ को साफ करता है। तो चलिए जान लेते हैं प्याज को इस्तेमाल करने का सही तरीका, जिससे आप अपने शरीर से कफ, फ्लू, सर्दी जुकाम जैसी बीमारियों को बिल्कुल खत्म कर पाएंगे। हम आपको बता दें प्याज क्यों फायदेमंद है। प्याज औषधीय गुणों से भरपूर होने के कारण सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। इसमें क्वरसेटीन पाया जाता है जो एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। ये फ्री रेडिकल से लड़ता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा देता है। लाल प्याज सबसे ज़्यादा असरदार है। जी हाँ दोस्तों, ये जान लीजिए। रोज़ाना आपको सलाद में प्याज का सेवन करना ही चाहिए। सर्दियों के मौसम में अगर आप बार बार सर्दी जुकाम, नाक बहने से परेशान हैं तो प्याज व लहसुन को अपने रोज के आहार में शामिल जरूर करें। आप अपने स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए इसका न केवल सब्जी में बल्कि सलाद में भी इस्तेमाल आपको करना ही चाहिए। हम आपको बता दें औषधि बनाने का तरीका क्या है। सबसे पहले लाल रंग की एक प्याज को छीलकर इसके टुकड़े को काट लें। फिर इसे अच्छे से शहद में डुबोएं और रात भर के लिए रेफ्रिजरेटर में रख दें। सुबह इसे फ्रिज से निकालकर आधे घंटे के लिए बाहर रख दें। फिर प्याज का तापमान सामान्य होने पर इसे खाना शुरू कर दें। इसके इस्तेमाल से आपको सर्दी जुकाम से राहत मिलेगी और नाक बहनी भी बिल्कुल बंद हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, इस नुस्खे की कुछ सावधानियां भी हैं जो आपको बरतनी चाहिए। कटे हुए प्याज को कभी भी खुला छोड़ने की भूल ना करें, क्योंकि इस पर बहुत तेजी से बैक्टीरिया जमने लगते हैं। पहले से कटे हुए प्याज का इस्तेमाल ना करें। ये औषधि बनाने के लिए प्याज काटने के साथ ही इसे ढककर रेफ्रिजरेटर में रख दें। जी हाँ दोस्तों, आपको ये सावधानी भी अपनानी है। आपने जाना प्याज के इस्तेमाल से आप किस तरह से अपने शरीर से इन सारी बीमारियों को दूर रख पाएंगे। आप आने वाली और भी महत्वपूर्ण जानकारियों से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।